Let's see, read this example. Enter marks of 5 subjects and display grade of the students based on number of average marks. Given table are marks and grade. अगर किसी भी स्टूडेंट का एवरेज मार्क्स 0 और 39 के बीच में लाई कर रहा है, देन डिस्प्ले कराएंगे करेस्पॉन्डिंग मैसेज और प्रोवाइड कराएंगे ग्रेड एज फॉल, सॉरी ग्रेड एज फेल. अगर किसी भी स्टूडेंट के एवरेज मार्क्स 40 और 49 के बिटवीन में लाई कर रहा है, देन करेस्पॉन्डिंग ग्रेड डिस्प्ले कराएंगे ग्रेड डी. सेम है इन केस ऑफ 50 एंड 59 के केस में डिस्प्ले कराएंगे ग्रेड एज C, 60 and 85 D and 86 plus above grade is A. How to test it? To solve above problem, we have required there are 7 variables. Why? How many numbers are stored? Marks of 5 subjects. 5 subjects ke marks ko store karane ke separately 5 variables require 5 input variables like variables integer m1, m2, m3, m4 or m5. In different m1 variables mein aur mi variables mein store kya karayenge number of marks of subjects. Subject 1, subject 2 like that. Secret 1. Similarly, marks ke case mein required kya hoga calculating average. Average ko store karane ke liye use kya kiya separate variable average. Then iske according pehle create kar lenge ya grade assign kara lenge uske baad finally display karenge. Then next one, reading inputs. How many inputs are required here? There are 5 inputs are required, marks of 5 subjects. Therefore, we are reading 5 inputs using scanf m1, m2, m3, m4 and m5. Then next, continue. Is case mein, next, sabse pehle is range ko calculate karne ke liye required kya hua? Average marks. Therefore, we are calculating average marks. What do you mean by average? Average is total divided by number of subjects. Total means what? M1 plus M2 plus M3 plus M4 plus M5. Then divided by number of subjects. How many subjects are there? There are 5 subjects. After calculating average, we are able to calculating range. Consulted on that table. In this table, jitne bhi values ho rahe hain, sare ke sare values kis form mein? In the form of a minimum range or maximum range. Let's see first case. Minimum range is 0, maximum range is 39. Minimum range is 40, maximum range is 49. Like that. Again, find kar aur minimum range or maximum range. Jab bhi range ke basis par koi bhi condition apply karna, then is case mein use kya karte hain? The combination of relational and conditional operator. Combination of relational and conditional operator. Let's see first case. If range average marks is between 0 and 39, between ke case mein condition kya lagayenge? Means is condition ke case mein calculate kya karna hai? Grade. And here grade ke case mein assign kya karana hai? Something. In case of L, we are storing F, D, C, B or something A. इस केस में grade का data type use करेंगे other than integer means like a character. We are writing something here. Character grade. Like that. Grade variable के केस में only single variable manage करना possible है. In that case, average. Use क्या करें currently? First condition for 0 to 39. Condition. What is the minimum? In this case, range ke basis par condition apply karna 0 and 39. This case mein minimum range kya hai? 0. Maximum range kya hai? 39. If a value of average marks greater than equals to 0 and less than equals to 39. If value of average marks. If average marks greater than equals to 0. And is total conditions kitne? There are 2 conditions. And average marks less than equals to 39. अगर average marks का value 0 and 39 के बीच में लाई कर रहा है, total conditions के लिए there are 2 conditions. दोनों true होना compulsory, इसलिए combined करें by using logical and operator. After that, we can apply conditional operator. इस conditions के basis पर, if this condition is true, then student को grade provide करना as a fail. Then इस place पर हम इस true section में write करें grade equals to something f. F stands for here fail.
बट सपोज दैट इफ दिस कंडीशन इज फॉल्स, अरे कंडीशन फॉल्स है देन करेस्पॉन्डिंग कोई भी एक्शन परफॉर्म नहीं करना है. बट सिंस वी आर यूजिंग टर्नरी ऑपरेटर, कंडीशनल ऑपरेटर इज टर्नरी ऑपरेटर, देयरफॉर एग्जैक्टली थ्री ऑपरेंड सप्लाई करना कंपल्सरी. दिस वन बिकम्स फर्स्ट ऑपरेंड टू द कंडीशनल ऑपरेटर, दिस वन बिकम्स सेकेंड ऑपरेंड टू द कंडीशनल ऑपरेटर, बट हेयर वी आर नॉट सप्लाइंग थर्ड ऑपरेंड. अगर सिंटेक्स प्रॉपरली फॉलो नहीं कर देन कंपाइल टाइम एरर दे जाएगा. देयरफॉर जस्ट सेक ऑफ कंप्लीशन टर्नरी ऑपरेटर वी आर सप्लाइंग थर्ड आर्गुमेंट. थर्ड आर्गुमेंट मे बी एनी नंबर्स, एनीथिंग, नॉट ओनली जस्ट वंस, जस्ट सेक ऑफ कंप्लीशन. सपोज दैट अगर एवरेज मार्क्स क्या है 50, 50 ग्रेटर देन जीरो कंडीशन इज ट्रू, 50 लेस देन 30 कंडीशन इज फॉल्स. फॉल्स है तो इसके इसमें सिंपली रिटर्न क्या हुआ एक्सप्रेशन से 1 विच इज नॉट असाइंड इन साइड एनी वेरिएबल्स, जस्ट सेक ऑफ कंप्लीशन, देयर इज नो पर्पज ऑफ डिफाइनिंग 1 हेयर. सेम है नेक्स्ट कंडीशन, इफ फर्स्ट कंडीशन इज फॉल्स देन नेक्स्ट कंडीशन किसके लिए अप्लाई करना 40 एंड 49. अगेन मिनिमम रेंज क्या है 40. देन लेट्स सी अनदर केस, इफ एवरेज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40 एंड एवरेज लेस देन इक्वल्स टू 49, क्वेश्चन मार्क, असाइनिंग ग्रेड. अगर एक कंडीशन ट्रू है इस कंडीशन के अकॉर्डिंग ग्रेड क्या असाइन कराएंगे, ग्रेड एज डी, अदरवाइज जस्ट सेक ऑफ कंप्लीशन फॉर कंडीशनल ऑपरेटर वी आर सप्लाइंग थर्ड ऑपरेंड एज 1. 1 इज नॉट फॉर प्रोसेसिंग पर्पज, मीन्स प्रोसेसिंग ओनली किस केस में कराना, इन केस ऑफ ट्रू सेशन, मीन्स फॉल्स सेशन के केस में इसको एम्प्टी छोड़ना, लीव इट एम्प्टी. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट कंडीशन 50 एंड 59. इफ रेंज इज स्लाइस बिटवीन 50 एंड 59, देन अनदर कंडीशन अगेन, इफ एवरेज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50 एंड एवरेज लेस देन इक्वल्स टू 59. इफ दिस कंडीशन इज ट्रू अगेन कैलकुलेटिंग ग्रेड, इस केस में ग्रेड क्या असाइन कराएंगे, करेस्पॉन्डिंग करेस्पॉन्डिंग ग्रेड इज सी, then grade equals to character C, again 1. Next range between 60 and 85, next one 60 and 85, again if average greater than equals to 60 and average less than equals to 85, then what is the grade? अगर एक condition true then इसके according grade क्या असाइन कराना, grade as B, then grade equals to B, otherwise leave it empty or just providing third operator, third operand. Next one, last case, if average marks is greater than 86, if average is greater than equals to 86, here we are not no need of applying another condition for like a 100 or some other case, simply grade, calculate the grade, grade equals to A, what is the grade, grade equals to A, then 1, then we are able to displaying grade, means printf simply displaying average marks comma grade by using percent C. Average marks means AVG and grade. Now this program will be completed. Let's see, test this application by using different cases. Suppose that in that case how many variables are there? There are 5 input variables m1, m2, m3, m4 and 2 extra variables are average and grade. Average and grade. Suppose we are entering value of M1, M2, M3 are same value, something 65, 65, 65, 65, 65. इसके इसमें सारे वैल्यू सेम वैल्यू इसके, बिकॉज इसके इसमें जस्ट रिक्वायर्ड क्या हो, एवरेज
और अगर सारे के सारे वैल्यू 65 तो एवरेज भी क्या कैलकुलेट होगा इसके अकॉर्डिंग, ऑल्सो 65। फर्स्ट वन रीडिंग इनपुट्स, आफ्टर रीडिंग इनपुट्स वी आर कैलकुलेटिंग एवरेज सम ऑफ 60 ऑल एलिमेंट्स डिवाइड बाई 5 इज रिजल्ट गिवन 65 असाइन टू द एवरेज। नेक्स्ट वन टेस्ट दिस कंडीशन, फर्स्ट ऑफ ऑल करेंटली एवरेज का वैल्यू क्या फाइंड हो रहा है 65, 65 इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0 मीन्स ट्रू, देयर इज नो प्रॉब्लम। एंड के केस ऑफ फर्स्ट कंडीशन ट्रू देन टेस्ट क्या हुआ, सेकेंड कंडीशन अगेन 65 लेस देन इक्वल्स टू 39 सेकेंड कंडीशन इज फॉल्स। पर एंड के केस में एक भी कंडीशन फॉल्स है देन ओवरऑल रिजल्ट क्या है इसका फॉल्स, फर्स्ट कंडीशन ट्रू है लेकिन सेकेंड फॉल्स है, इसलिए इटरेट क्या हुआ इस केस में, इवैल्यूएट क्या हुआ, लास्ट ऑपरेंड मीन नथिंग टू प्रोसेस हियर। नेक्स्ट वन मीन्स अभी कोई ग्रेड कैलकुलेट हुआ है क्या, नहीं, बिकॉज कंडीशन क्या है इस केस में फॉल्स। नेक्स्ट वन टेस्टिंग अनदर केस हियर एवरेज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40 और एवरेज का वैल्यू क्या है ऑलरेडी 65 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40 कंडीशन इज ट्रू। देन एंड एंड के केस में अप्लाई क्या करें, सेकेंड कंडीशन 65 लेस देन इक्वल्स टू 49 अगेन कंडीशन इज फॉल्स, फॉल्स है देन अगेन कंट्रोल कांस्टेंट होगा फॉल्स एसन, फॉल्स एसन ने सिंपली कांस्टेंट एक्सप्रेशन पास किया वन नथिंग टू प्रोसेस, लीव इट एज ब्लैंक। नेक्स्ट वन एवरेज मार्क्स अगेन 65 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50 फर्स्ट कंडीशन इज ट्रू, देन टेस्टिंग सेकेंड कंडीशन 65 लेस देन इक्वल्स टू 59 अगेन सेकेंड कंडीशन इज फॉल्स, देन लीव इट ब्लैंक। नेक्स्ट वन फोर्थ केस 65 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 60 अभी तक ग्रेड कैलकुलेट हुआ है क्या, नहीं, अभी ग्रेड क्या फाउंड हो रहा समथिंग गार्बेज वैल्यू। नेक्स्ट वन 65 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 60 कंडीशन इज ट्रू एंड एवरेज, एवरेज क्या 65 लेस देन इक्वल्स टू 85 सेकेंड फर्स्ट कंडीशन इज ट्रू सेकेंड इज ऑल्सो ट्रू, अगर दोनों ही कंडीशन ट्रू देन ओवरऑल रिजल्ट क्या कैलकुलेट होगा इसे ट्रू, ट्रू के केस में इवैल्यूएट किया हुआ ट्रू से ना ग्रेड इज इनिशियलाइज्ड बाय बी और ग्रेड इज असाइंड बाय बी। फाइनली अगर किसी स्टूडेंट का एवरेज मार्क्स 65 मींस दैट वन ग्रेड क्या कैलकुलेट होना चाहिए था बी, इसके बेसिस पर ग्रेड भी जनरेट भी क्या हो रहा है ऑल्सो बी, लेकिन इसका मतलब अगर ग्रेड फाउंड हो चुका है इसका मतलब ये नहीं कि रिमेनिंग कंडीशन एग्जीक्यूट नहीं, अभी एक्सप्रेशन सारे के सारे एग्जीक्यूट होंगे लेकिन ट्रू कौन होगा ओनली एनी वन। लेट्स सी अगेन एवरेज 65 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 86 कंडीशन इज फॉल्स, फॉल्स है देन अगेन नथिंग टू प्रोसेस, सिंपली देन द प्रिंट एफ एग्जीक्यूट हुआ, प्रिंट एफ के अकॉर्डिंग डिस्प्ले कर वैल्यू ऑफ एवरेज विच इज 65 एंड ग्रेड ग्रेड इज बी, दिस द आउटपुट। वन मोर थिंग्स, इसके साथ टोटल 5 कंडीशंस हैं लेकिन ट्रू कौन सा हुआ था ओनली सेकेंड फोर्थ कंडीशन दैट वन इज ट्रू, रिमेनिंग्स आर फॉल्स फॉल्स फॉल्स, मीन्स एट ए टाइम ट्रू कितने कंडीशन होंगे ओनली वन कंडीशन, मे बी फर्स्ट मे बी सेकेंड मे बी थर्ड फोर्थ लाइक दैट, क्लियर।